इस बॉक्स में है टर्टल्स जो कि मैंने ऑनलाइन मंगवाए हैं। मैंने इनको 2 दिन पहले ऑर्डर करा था और आज ये मेरे पास आ गए। पता नहीं जिंदा होंगे या नहीं। वैसे तो इस बॉक्स में छोटे छोटे होल कर रखे हैं ताकि टर्टल्स को ऑक्सीजन मिलता रहे। मैंने बहुत सेफ्टी के साथ टर्टल्स की अनबॉक्सिंग करी और पैकिंग तो काफी ज्यादा मस्त है। सेफ्टी का फुल ध्यान रखा गया है। मैंने 2 टर्टल्स मंगवाए थे। ये रहे हमारे दोनों टर्टल्स। ये बेबी टर्टल्स हैं। इनकी एज मेरे हिसाब से 1 से 1.5 महीने के बीच में होगी। ये काफी ज्यादा हेल्दी हैं। अनबॉक्सिंग करते ही इधर से उधर भागने लग गए। और मैं पहले ही क्लियर कर दूं, ये इंडियन टर्टल्स नहीं है। इंडियन टर्टल्स बैन है, वो पालना इलीगल है। ये ब्रीड नॉर्थ अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया या अफ्रीका में पाई जाती है। अगर आप इनका टैंक सेटअप देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक कर